हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू द फ्रेश एपिसोड ऑफ योर फेवरेट शो, जहां पे हम बात करते हैं गैजेट्स के बारे में। यू नो इट्स वेरी एक्साइटिंग टू टॉक अबाउट गैजेट्स, क्योंकि इनकी दुनिया कभी रुकती नहीं है। यहां पे दिस वर्ल्ड इज एवर एक्सपैंडिंग, हमेशा कुछ ना कुछ नया आता रहता है। वी गेट नो ऑल दीज न्यू सॉर्ट ऑफ टेकी गैजेट्स, एंड इन फैक्ट इन दिस शो गैजेट्स 360 विद टेक्निक गुरु जी, ये मेरा काम है कि मैं आपके लिए ऐसे ही गैजेट्स के बारे में हमेशा हर एक नए एपिसोड में एक्साइटिंग इन्फॉर्मेशन लेके आता रहूं। Basically, in this episode as well, I've got some new cool things for you. So let's see, आखिर कैसे हैं ये नए वाले gadgets. My name is Gaurav, aka Technical Guruji. जल्दी से आगे बढ़ते हैं, चलिए शुरू करते हैं। Guys, before we start with our top story, let's first see कि आखिर नया क्या हुआ है in the field of gadgets in this section, News of the Week. Sonos has launched its two new smart speakers, the Era 100 and the Era 300, in India. The Era 100 is a compact and affordable smart speaker with rich sound, while the Era 300 is a flagship speaker with Dolby Atmos for immersive audio. The Era 100 is priced at ₹29,999 and the Era 300 is priced at ₹54,999. Samsung ne launch kiya hai the Galaxy Z Flip 5's yellow color variant. It is priced at ₹99,999 for the 8GB RAM 256GB storage variant, and the 8GB RAM 512GB storage variant is priced at ₹109,999. Acer ne launch kiya hai their e-bike in India, the Movie 125 4G. It is a commuter-friendly e-bike with a top speed of 75 km/h and a range of 80 km. ये फीचर करता है स्वैपेबल बैटरीज, एक लाइटवेट चैसी, 16-inch व्हील्स और डिजाइन दैट इज डेटा ड्रिवन। इट इज प्राइस्ड एट ₹99,999। अब तो आगे बढ़ते हैं टुवर्ड्स आवर बिग स्टोरी ऑफ द वीक, एंड यू नो आई हैव टू ओपन समथिंग, यू नो इट्स टाइम टू ओपन, क्योंकि आई एम गोना टॉक अबाउट दिस, और ये है वन प्लस ओपन। Yes, it's a brand new smartphone from OnePlus. It is a foldable and the name is OnePlus Open because this phone opens like this. तो यहाँ पे ये एक नया latest folding smartphone है OnePlus की तरफ से. Quite premium, quite exciting, quite feature packed. I mean, you know, in this phone, I think OnePlus took its own sweet time for development, and हमको जो finally ये product मिला है, this looks like an amazing finished product. जहाँ पे the kind of specs it has, जिस तरीके से पूरा आपको एक you know package मिलता है, talking about the design, talking about you know the form factor, talking about अंदर क्या है या camera कैसा है, you know what all things it carries. मेरे ख्याल से this looks quite interesting. Just to give you एक छोटा सा आइडिया अबाउट दिस फोन, बाहर हमारे पास में एक 6.31 इंचेस का स्क्रीन है, विच इज वाइड इनफ फॉर यू टू यूज योर फोन कंफर्टेबली। अगर आपने इसको ओपन नहीं भी करना है, यू कैन यूज इट लाइक अ स्टैंडर्ड स्मार्टफोन। द मोमेंट यू ओपन इट अप, अंदर हमारे पास में वी हैव दिस बिग 7.82 इंचेस का स्क्रीन, आई मीन यू नो बिग इनफ टू डू ऑल योर मल्टीटास्किंग, या फिर अगर आपको किसी डॉक्यूमेंट पे काम करना है, फॉर ऑल योर एंटरटेनमेंट नीड्स, यहाँ पे आप सब कुछ ऐसे काम कर सकते हैं। एंड इनफैक्ट इट इज वेरी लाइट, जहाँ पे वेट है केवल 239 ग्राम्स का, द थिकनेस इट हैज इज जस्ट 5.9 mm, यू नो व्हेन यू ओपन इट, तो मतलब आपको काफी स्लीक एट द सेम टाइम क्वाइट स्टर्डी बिकॉज ऑफ दिस न्यू डिजाइन ऑफ द हिंज ये फोन फील होने वाला है। कैमरास यू नो फैंटास्टिक, हमारे पास में एक ट्रिपल कैम सेटअप है, जहां पे वी हैव फॉर द फर्स्ट टाइम एवर इन एनी स्मार्टफोन Sony's new Lightia T808 sensor. This is a pixel stacked sensor जहाँ पे performance काफी अच्छी होती है. Then we have an ultra wide as well. उसके बाद में we have a periscope zoom camera as well. This bag comes in two options. मेरे पास में जो आपको दिखा रहा हूँ मैं फिलहाल, this is the leather option जो कि काफी अच्छा लगता है. We have a glass option as well. Battery is 4805 mAh. Supports 67 watts of fast charging. You know, I mean, with four speakers and everything, this phone feels like you know a nice sweet foldable coming from OnePlus. तो एक बार उसको देखते हैं ध्यान से, एक बार you know let's see up close कि और क्या features pack हैं इस phone में, and you know the complete performance and the complete experience वो आपको कैसा मिलने वाला है इसी नए foldable के साथ में। OnePlus ने officially launch किया है its first foldable smartphone, the OnePlus Open. It packs a 7.28 inch 2K primary display and a 6.31 inch secondary display.
डिजाइन की बात की जाए तो द OnePlus Open weighs just 239 grams and is only 5.9 mm thick. When it comes to the Open's cameras, it comes with a triple camera system जो है एक 48 megapixel main and एक ultra-wide camera along with a 64 megapixel telephoto camera. What makes the camera special is that it comes with Sony's new Lightyear T808 sensor. The OnePlus Open is based on the Snapdragon 8 Gen 2 mobile platform. The phone comes in a glass back as well as a leather back option. OnePlus Open ko power karta hai 4805 mAh battery which supports up to 67 watts fast charging. The phone is priced at ₹1,39,999. Now, why is it this price, you know, which is 1,39,000 ₹999? Ek cheez to confirmed hai that OnePlus has targeted this phone towards that premium segment. Aur wo hona hi hai because this phone is, for one, it is a folding phone. Toh aapko pata hai ki the technology is definitely latest and cutting edge. For two, the kind of specs it has, ye ek average folding smartphone nahi hai, you know, sometimes that you see in a budget range. This is definitely a phone jahan pe sab kuch cheeze OnePlus ne एड करी हैं एंड इन माय एक्सपीरियंस आई वुड से अगर आपको एक फोल्डिंग फोन यू नो यूज करना है या अगर आपको ट्राई करना है लेट्स से तो मेरे ख्याल से ये फोन वो सारी चीजें आपको प्रोवाइड करेगा जो शायद आप सोच रहे हैं कि फोल्डिंग फोन को करना चाहिए एंड जो एक्सपीरियंस है वो काफी ज्यादा पॉलिश्ड है. घर पे जाके तुम गूगल कर लो, मेरे बारे में विकिपीडिया पे पढ़ लो. यू नो दिस इज समथिंग दैट वी डू ऑन अ डेली बेसिस. मतलब हम सभी गूगल यूज करते हैं, हम सभी विकिपीडिया पे यूज करते हैं, बट डिड यू नो कि गूगल एक्चुअल में गूगल नहीं होना चाहिए था, वो होता गूगल. वहां से एक स्पेलिंग मिस्टेक की वजह से गूगल बन गया. अब हुआ ये, यू नो, जब स्टार्ट हुआ पूरा गूगल का आइडिया, आई टोल्ड यू पहले के एपिसोड में दैट द फर्स्ट नेम वॉज बैकरब. अब बैकरब से नाम जब चेंज करना था तो द फाउंडर्स ऑफ गूगल लैरी पेज एंड सर्गे ब्रिन दे वर लुकिंग फॉर अ न्यू टर्म और उनको एक टर्म मिलती है गूगल. गूगल का मतलब क्या होता है इन मैथमेटिक्स? इट्स वन, नंबर वन फॉलोड बाय 100 जीरोस. तो आइडिया ये था कि अब इतनी सारी इन्फॉर्मेशन को हम एक साथ दिखाने वाले हैं, इट नो क्लियरली सिग्निफाइज द वास्ट अमाउंट ऑफ इन्फॉर्मेशन ऑनलाइन. तो वहां से दिमाग में वर्ड आ गया गूगल. लेकिन जब डोमेन खरीदने गए तो उस टाइम पे गलती से जी ओ ओ जी ओ एल की जगह जी एल ई टाइप हो गया और वहां से बना गूगल जो आज हम सभी डेली बेसिस पे यूज करते हैं. बट डिड यू नो इट वॉज अ स्पेलिंग मिस्टेक दैट एंडेड अस विद गूगल. फ्रेंड्स, इन दिस सेगमेंट मैं आपके साथ में कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन शेयर करने वाला हूं अबाउट योर गैजेट्स. यू नो योर डिवाइस माइट बी एक्सपोज टू सम क्रिटिकल वल्नरेबिलिटीज जिसके बाद में आपका डेटा, आपका इंपॉर्टेंट जो इन्फॉर्मेशन आपने स्टोर करके रखा है उस फोन में, वो सब गलत हाथों में जा सकता है. अभी ऐसा ही कुछ हुआ व्हेन द कंप्यूटर इमरजेंसी रिस्पॉन्स टीम फॉर इंडिया एक एडवाइजरी इशू करती है एंड वो बताती है कि मल्टीपल वर्जन्स ऑफ एंड्रॉयड, टॉकिंग अबाउट एंड्रॉयड 11, एंड्रॉयड 12, एंड्रॉयड 12 एल एंड साथ में एंड्रॉयड 13 भी, ये कुछ क्रिटिकल इश्यूज को पोज कर रहे हैं. देर आर सम यू नो मेजर सिक्योरिटी फ्लॉज और इसका सॉल्यूशन सिर्फ एक है कि गूगल एक अपडेट इशू करेगा और जितने भी मैन्युफैक्चरर्स हैं वो बाद में उस अपडेट को अपने अपने डिवाइसेस में पुश करेंगे एंड आपके पास जब वो अपडेट आए तो आपको उसे इंस्टॉल करना है. और आप कभी नहीं चाहोगे कि आपके फ़ोन का जो डेटा है या आपकी जो इन्फॉर्मेशन है जो आपने फ़ोन में अपनी पर्सनल इन्फॉर्मेशन स्टोर करी है वो कहीं गलत हाथों में चला जाए, कोई आपके फ़ोन को रिमोटली कंट्रोल कर ले, कोई एक मलिशियस ऐप आपके फ़ोन में आ जाए. तो इन सभी चीज़ों को अवॉइड करने के लिए द फर्स्ट स्टेप दैट यू कैन डू एंड यू हैव टू डू इज टू अपडेट योर डिवाइसेस. तो मेक श्योर आज के बाद कीप इट लाइक अ रेगुलर हैबिट. वंस इन अ वाइल समटाइम्स तो आपको नोटिफिकेशन खुद से मिल जाएगा, बट इफ इट डजंट कम वंस इन अ वाइल एवरी यू नो 15-20 डेज नॉर्मली जस्ट चेक फॉर अपडेट्स फॉर ऑल योर डिवाइसेस. फॉर एग्जांपल इफ यू हैव अ कैमरा, अब आपने एक बार एक कैमरा खरीदा है जो 2 साल आपको हो चुके हैं उसको खरीदे हुए और आप 2 साल से इस कैमरा को यूज कर रहे हैं एंड यू जस्ट यूजिंग इट लाइक नॉर्मल, यू नेवर नो क्या पता उसके लिए एक नया फर्मवेयर अवेलेबल हो जहां पे उस कैमरा की परफॉर्मेंस थोड़ी सी अच्छी हो गई या उसके तो कुछ नए फीचर्स मिल गए हो. इफ यू जस्ट कनेक्ट दैट कैमरा विद योर कंप्यूटर एंड वहां पे अगर आप चेक करते हैं फॉर अ न्यू सॉफ्टवेयर, हो सकता है आपको एक नया सॉफ्टवेयर मिल जाए और आपके कुछ नए फीचर्स उसमें ऐड हो जाएं.
So just as a normal habit, do it with all your gadgets, once in a while, every 3 weeks, every 4 weeks, to make sure that you get the latest features. At the same time, you are completely saved from all these critical issues because आप ही को काम करना पड़ेगा, वो इंस्टॉलेशन का बटन आप ही को दबाना पड़ेगा. Nobody's gonna do it for you. It's your gadgets and I mean, you need to protect them yourself. Guys, I'm sure you're enjoying this episode. वैसे अभी एक टाइम है छोटे से ब्रेक का, but right after that, I'm gonna talk about some interesting tech tip and I'm gonna answer all your questions in our segment Ask TG. See you after this short break. Hello guys, welcome back after the break to your favorite show, Gadgets 360 with Technical Guruji. My name is Gaurav, aka TG, and break se pehle humne discuss kiya kaafi interesting gadgets ke baare mein. In fact, the OnePlus Open is, one of my personal favorites. Aur ab hum baat karte hain kuch baatcheet ke baare mein. See, baat karna is very important, talking is very important, that's how we socialize. Aur aksar humare mobile phones ke saath mein bhi baatcheet karte hain. सीरी हो या गूगल असिस्टेंट हो, आपको पता है कि आप चाहते हो कि एक बातचीत हो. इट्स इजियर दैट वे टू इंटरैक्ट विद योर फोन. बट लेट मी गिव यू अ टेक टिप. अक्सर ऐसा होता है कि आपके फोन के स्क्रीन पे बहुत सारी इंफॉर्मेशन है. मे बी यू आर ऑन अ वेब पेज, या मे बी यू आर रीडिंग अ बुक लेट से, या अगर कुछ भी बहुत ज्यादा टेक्स्ट है. कई बार बहुत सारे ऑप्शन आ जाते हैं. समटाइम्स इट्स दिस लेजी फीलिंग, या समटाइम्स इट्स मोर कन्वीनियंट कि अगर कोई आपको वो सब चीज़ें पढ़ के सुना दे. लेट मी गिव यू अ टेक टिप. आपके फ़ोन में एक इनबिल्ट ऑप्शन होता है टेक्स्ट टू स्पीच का. इधर यू आर यूजिंग एंड्रॉयड और iOS, फर्क नहीं पड़ता, दोनों केसेस में आपको ये ऑप्शन मिल जाएगा. यू जस्ट नीड टू डिग डीप इनटू द एक्सेसिबिलिटी सेटिंग्स, और वहाँ से यू कैन इवन कस्टमाइज द आउटपुट स्पीच ऑप्शंस कि आपको किस स्पीड में वो स्पीच चाहिए, या फिर किस टाइप की आपको वॉइस चाहिए, और आप बड़े आराम से जो भी आपके स्क्रीन पे है वो सुन सकते हैं. टेक्स्ट टू स्पीच इज अ फीचर दैट रीड्स डिजिटल टेक्स्ट अलाउड. Words on a computer or other digital device can be converted into audio using this. Kabhi-kabhi ye aalas ke mare aap karenge, kabhi-kabhi ye karenge aap convenience ke maamle mein, but it's a nice tip to follow ki aap aapke screen pe jo bhi hai wo sun bhi sakte hain, because what you're using is not a dumb phone, it's a smartphone, so make use of it. Okay, so we're coming towards the end, और ये है मेरा favorite section, guys, you know about it, it's Ask TG, जहाँ पे आपके सवाल होते हैं, मैं जवाब देता हूँ. तो let's see इस हफ्ते हमारे पास में क्या क्या सवाल आए हैं, because I am ready with all my answers. Hi TG, which mobile brands should we buy to support PM Modi's Make in India initiative? Okay, I'll tell you something very honestly. Any phone in the market, when you see the label that it is made in India or assembled in India or something like that, go ahead, get it. That's my honest answer. आज अगर कोई फोन बनता है इंडिया में, तो हम देखते हैं कि कुछ कॉम्पोनेंट्स इंडिया से आते हैं, कुछ कॉम्पोनेंट्स इंडिया के बाहर से भी आते हैं, और हम विद टाइम ये कोशिश कर रहे हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा मेजॉरिटी ऑफ द कॉम्पोनेंट्स इंडिया से आने शुरू हो जाए. बट दिस नंबर is very difficult, to go to 100%, because ये बहुत ज़्यादा मुश्किल एक product है जहाँ पे बहुत सारे components काम में आते हैं. Sometimes the protocol might not be supported. Sometimes this USB port is not sufficient to give you a display output. तो आप उस केस में क्रोमकास्ट को यूज़ कर सकते हैं टू कास्ट योर स्क्रीन. आई वुड से दैट वुड बी एन ईजियर ऑप्शन. एंड इफ यू कैन गिव मोर डिटेल्स अबाउट द एग्जैक्ट मॉडल ऑफ टैब दैट यू आर यूजिंग, या फिर आप किस तरीके से रन करना चाह रहे हैं, आई माइट गिव यू सम मोर सेल्फ इन्फॉर्मेशन. बट एज ऑफ नाउ आई वुड से नॉट ऑल डिवाइसेज हैव द पोर्ट्स डिजाइन द सेम वे. समटाइम्स द फंक्शनैलिटी इज लिमिटेड. तो आप ज़रूरी नहीं है कि उस डिस्प्लेस का आउटपुट ले पाएँ बाहर. You can use a wireless solution that way. Hi, Technical Guruji. Is there any way at all to track my kids' smartphone usage? Yes, very easy, and it's very important as well. आपको ये काम करना चाहिए.
एनी फोन, आईफोन हो या एंड्रॉयड फोन हो, सभी में आपको स्क्रीन टाइम का ऑप्शन मिल जाता है, अलग अलग नाम से आपको मिलेगा, बट येस योर फोन हैज दैट ऑप्शन. यू कैन नॉट जस्ट ट्रैक इट, यू कैन इवन पुट अ लिमिट टू इट. अगर आप चाहते हैं कि योर किड शुड नॉट बी वॉचिंग यूट्यूब फॉर मोर देन 30 मिनट्स अ डे, आप वहाँ पे एक लिमिट लगा सकते हैं. सेम गोज फॉर ऑल द एप्स, द फोन इन जनरल, एंड इन फैक्ट नो एट द वीकेंड लेट्स से, या हर दिन शाम को यू कैन हैव अ लुक कि उस दिन में फ़ोन में कितना यूजेज हुआ है और कौन सी ऐप को कितनी देर के लिए यूज़ किया गया है. इट्स वेरी ईजी एंड यू शुड डू इट. हाय टेक्निकल गुरुजी, आई हैव बीन थिंकिंग ऑफ एडिंग एप्पल कारप्ले टू माय कार, बट आई हैवंट बीन एबल टू डिसाइड इफ आई शुड गेट एन एड ऑन कारप्ले यूनिट और कंप्लीटली रिप्लेस माय एंटरटेनमेंट यूनिट. प्लीज सजेस्ट. इट डिपेंड्स ऑन द काइंड ऑफ कार यू हैव, कितनी पुरानी वो कार है, जो एग्जिस्टिंग यूनिट है उसके क्या फंक्शंस हैं, किस तरीके से पूरा सेटअप है. आई वुड से दोनों ही सॉल्यूशंस अच्छे हो सकते हैं डिपेंडिंग ऑन योर सिचुएशन. जो अलग से एड ऑन आते हैं, इवन दोज आर वेरी फंक्शनल, लीस्ट अमाउंट ऑफ यू नो वायरिंग एंड ऑल इन्वॉल्व, बहुत ही ईजी प्लग एंड प्ले टाइप से आप इन्जॉय कर सकते हैं कारप्ले इन योर कार. सेकेंड ऑप्शन ये है कि इफ़ यू रियली वॉन्ट टू हैव एन अपडेटेड यू नो एंटरटेनमेंट यूनिट, तो आप उस केस में फिर पूरा ही चेंज करवा सकते हैं. बट इट कम्प्लीटली डिपेंड्स ऑन विच कार यू हैव, हाउ ओल्ड इज इट, हाउ मच यू वॉन्ट टू स्पेंड इन दैट, एंड आप कितना ओपन है अबाउट दिस काइंड ऑफ मॉडिफिकेशन इन योर कार. तो या okay, so guys, that's all from this week's Gadgets 360 with Technical Guruji, जहाँ पे हमने OnePlus Open के बारे में बात करी है. I opened some interesting facts in front of you, मैंने एक टिप भी शेयर करी, and in fact, go ahead, do all the updates to your devices right now for this episode, because updates बहुत ज़रूरी हैं और आपको करने चाहिए. वैसे एक और चीज़ ज़रूरी है, which is communication, बातचीत. A mobile phone में you can use the text-to-speech, but if you have any questions, any queries, any feedback, anything you want me to, you know, listen to, you know the address, it's tg@ndtv.com. जाओ जल्दी से ईमेल को यूज़ करो और मुझे भेज दो अपने सारे सवाल, सारा प्यार, और मैं आपसे मिलता हूँ इन द नेक्स्ट वीक्स एपिसोड ऑफ दिस शो. अभी के लिए इतना ही. हैव अ गुड डे.